No, salaam is good, Adhyaksha. Thank you, Madal. Jai Telangana, Jai Hind, Jai. Sir, I take the opportunity to speak on the motion of thanks on the governor's address. Honorable Speaker, sir, the governor's address to the joint session of state legislature yesterday is significant for several reasons. In the year 2022, we missed the governor's address for reasons known to one and all. Let bygones be bygones. It is a good beginning in the relationship between the two top constitutional functionaries in the state. However, Honorable Speaker, sir, compared to her previous address to the state legislature on 15th March 2021, which consisted of 42 pages, her latest address is down to only 21 pages. I am sure in the last 2 years, the Telangana has achieved significant progress, but this has not been truly reflected in the current address of the Honorable Governor, which has been quite brief on both fact and figures, I would say. Moreover, this address is notable not for what it says, but for what it is missing or omitted, I would say. The governor's address, which reflects the view of the state government, is silent on the stepmotherly treatment being meted out to the Telangana state by the BJP government at the center. This has not been mentioned, sir. So there was not even a murmur of protest against the deliberate targeting of an injustice done to the Telangana by the BJP regime. I'm so saddened to say, sir, before me two speakers have spoken, but none of them have spoken. Kisi ne is baat par aawaz nahi uthai ki kis tarike se Telangana ka haq chheena ja raha hai aur Telangana ko uske haq se mehroom kiya ja raha hai. Aur ye baat bhi nahi batai gayi ki kitna paisa Telangana riyasat se मरकजी हुकूमत को हासिल होता है टैक्स के जरिए या मुख्तलिफ जराए के जरिए, और पलट कर क्या मिल रहा है तेलंगाना को, इस बात पर भी गवर्नर एड्रेस में ना तस्करा किया गया ना बोला गया. सो द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड अदर फंक्शनरीज हैव बीन क्वाइट वेसिफरस, आई वुड से क्वाइट एग्रेसिव. जब भी टेलीविजन के सामने आते हैं या पब्लिक मीटिंग्स में जाते हैं और बार बार कहते हैं अबाउट द रॉ डील बीन गिवन टू तेलंगाना स्टेट एवर सिंस इट्स फॉर्मेशन इन जून 2014. कोइंसिडेंसली द बीजेपी रीगेन पावर एट द जस्ट बिफोर तेलंगाना फॉर्मेशन. सर, आई वुड लाइक टू नो व्हाट आर द रीजन. सर, सर, द ओमिशंस ऑफ एनी रेफरेंस टू द स्टेट प्लाइट एट द हैंड्स ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट रेज questions. Has the state government deliberately chosen to ignore these issues in the governor's address to show courtesy to Her Excellency, or has the honorable governor dropped certain portions of the text sent to her before the speech copies were printed and she read out the address, or the reference to the central government high-handed attitude toward the state has been brushed aside after the Telangana Rashtra Samiti assumed the national avatar of Bharat Rashtra Samiti. Kya ye majbooriyan hai Bharat Rashtra Samiti banne ki? Amadan isko bhula diya gaya ya chhod diya gaya ya phir cabinet umuman to ye hota hai sir. Sir, I don't want to go into the rule position, sir. I might be wrong also. एक assembly session को prorog करना पड़ता है, आप उसको खत्म करना पड़ता है, उसके बाद notification देना पड़ता है, फिर budget का session आना पड़ता है, 8 दिन का gap होता है, ये तो continuation में है. Sir, I really don't know what is the sanctity of this governor's address, sir. I really do not know what is the real sanctity of this. के बस देना था, खैर अच्छा हुआ गवर्नर साहिबा आई यहां पर.
Sir, the governor's address finalized and approved by the state cabinet is a document which lists out the performance of the state government in the outgoing year and the policies and programs to be taken up in the ensuing year. Looked at from this point of view, the governor's address lacked power and punch since dismisses most of the achievement of government in a paragraph or two. You can feel the difference if you compare the text of the governor's address in 21 and now. Sir, और ये भी शायद अगर मैं गलत ना हो तो आई मे बी करेक्टेड कि गवर्नर्स एड्रेस को कैबिनेट अप्रूव करता है और उसके बाद गवर्नर साहिबा के पास या गवर्नर के पास जाता है. पता नहीं अब इस एड्रेस को भी कैबिनेट ने मंजूर किया है, किया है, ठीक है, किया है तो अच्छा है. सर, सर जब कैबिनेट ने इसको मंजूर किया है, मैं चाहता था कि आप लोगों की तरफ से आवाज आए, शुक्रिया आपका कि किया है आपने कहा, तो क्या कैबिनेट में भी इस बात का जिक्र तस्करा नहीं होता कि तेलंगाना के साथ कितनी नाइंसाफी हो रही है? क्या कैबिनेट में भी इस बात पर बहस नहीं होती कि तेलंगाना को उसका हक नहीं दिया जा रहा है? क्या कैबिनेट में भी इस बात पर बहस नहीं होती कि तेलंगाना का जो पैसा है वो तेलंगाना को नहीं मिल रहा है? अध्यक्ष अक्बर गारू कैबिनेट लो मेरे माटलेदु अदि माटलेदु अनि चेप्पि माटलाडं करेक्ट कादु. सभनु मिस्लीड चेस्तुन्नारु वारु. कैबिनेट लो मेमेम माटलानो वारु चेप्पाल्सिन अवसरं लेदु अध्यक्ष. मेमु समय संदर्भं वच्चिनप्पुडु प्रजलकु एप्पुडु एं चेप्पालनो मेमु चेप्पुकुंटां अध्यक्ष. वारु कैबिनेट लो माटलाडं गुरिंचि माटलाडं असंदर्भं, सभनु मिस्लीड चेस्तुन्नारु अध्यक्ष. दयचेसि वारिकि मीरु सूचन चेयालनि कोरुता उन्नानु. ऑनरेबल स्पीकर सर, मैं लेजिस्लेटिव अफेयर्स मिनिस्टर साहब को समझाना चाहता हूँ, बोलना ये चाहता हूँ, मैं आपकी कैबिनेट पर तनकीद नहीं कर रहा हूँ. मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि जो नोट गवर्नर साहिबा ने इस ऐवान में पढ़ा है तो क्या यही नोट आपने भेजा है? बस यही जानना चाहता हूँ, यही जानना चाहता हूँ. आप रिकॉर्ड में आके बोल दीजिए हाँ यही भेजे थे. बोलिए. ठीक है सर, मैं तेलंगाना को जो मदद की जानी चाहिए वो मदद भी नहीं हो रही है. आज 157 मेडिकल कॉलेजेस सारे हिंदुस्तान में खोलने का मरकजी हुकूमत ने ऐलान किया. क्या एक भी मेडिकल कॉलेज दिया तेलंगाना को? नर्सिंग कॉलेजेस खोलने का वादा किया पूरे हिंदुस्तान में. क्या तेलंगाना में एक भी नर्सिंग कॉलेज दिया? तो मैं ये कहना चाहता हूं कि गवर्नर साहिबा के एड्रेस में तेलंगाना की नाइंसाफी और मरकजी हुकूमत की स्टेप मदरली ट्रीटमेंट का जिक्र क्यों नहीं किया गया? क्या लेजिस्लेटिव अफेयर्स मिनिस्टर इसका जवाब देंगे कि क्यों नहीं किया गया? यह मेरा शिकवा है, यह मेरी शिकायत है. और यह शिकायत इसलिए है कि मैं तेलंगाना से हूं और तेलंगाना के साथ जो नाइंसाफी की जा रही है मरकजी हुकूमत की जानिब से, मुझे देखकर तकलीफ होती है. इसलिए यह बात कह रहा हूं और कुछ नहीं. सर आगे बढ़ते हुए, सर इट इज पर्टिनेंट टू रिकॉल दैट थ्रू द एपी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 2014 गॉट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एसेंट एंड ऑन 1st of March 2014 सेवरल प्रोमिसेस वर मेड टू तेलंगाना स्टेट in the act are yet to be fulfilled. The Bayaram and the rail can be made in union budget. So the division of assets and liabilities of the government, companies and corporation and other institutions listed under the 9th and 10th schedule of AP Reorganization Act is yet to be completed.
more than 8 years after the formation of Telangana state, the two Telugu states are at loggerheads and have taken the issue to the court. This has also not been mentioned. The central government has not yet only reduced the share of Telangana state under the devolution of central taxes and grant as per the 15th Finance Commission, but also put restrictions on borrowings of Telangana government under the FRBM Act through the central government's own fiscal deficit is galloping every year, sir. The grant for various central schemes like NREGA and backward areas development program have been reduced or withdrawn. So the state government requests for according national project status to Kaleshwaram irrigation project on the lines of Polavaram project in neighboring Andhra Pradesh has virtually been rejected by the BJP government. Similarly, despite the Niti Aayog recommendations, the central government has ignored the state request to maintain grants for the Mission Bhagiratha and Mission Kakatiya scheme. The central government is denying extra borrowing limits under FRBM Act as Telangana refuses to implement the power sector reforms adversely affecting the farmers and other consumers. The central government has been reluctant to procure the produce of Telangana farmers, particularly paddy. An entire burden of procuring all the produce of different crops have fallen on the state government. In Raitu Bandhu, Raitu Bima and Farm Loan Waiver Scheme, the contribution of central government is zero. Moreover, the central government has stopped release of loans by the central institution like PFC and REC for irrigation and power projects such as Palamuru Rangaradi Lift Irrigation Project and Telangana Genco Power Project at Yadadri. The proposed Information Technology and Investment Region ITIR at Hyderabad has been dropped. The state demand for its due share in Krishna Water is pending with the second Krishna Water Dispute Tribunal, and the central government is dealing a blow to the state by issuing notification in July 2021 for the take over the state irrigation and hydro power projects and the two major river by Krishna and Godavari River Management Board. The central government has sanctioned, as I had said earlier, sir, 157 medical colleges and 157 nursing colleges across country, but not a single medical or nursing college have been sanctioned for Telangana, sir. The list of central government act of omission and commission is endless, and suffice to say that the state is wrongly being given a raw deal. Telangana would have progressed much faster and registered higher GSDP and per capita income over last 8 years if the central government had extended the helping hand, sir. सर जब मैं ये बात कर रहा हूं नाइंसाफी की तो स्पीकर साहब मैं आपसे दरखास्त भी करूंगा कि इस सेशन के दौरान और बड़ी लंबी फेरिस्त है मरकजी हुकूमत की जानिब से जो नाइंसाफियां और हक तलफी तेलंगाना रियासत के साथ की जा रही है उसकी बड़ी फेरिस्त है मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि इस सेशन में ही सही एक डिस्कशन रखिए साहब ताकि रियासत की आवाम को यह पता चले कि रियासत के साथ किस तरीके से सौतेला सुलूक किया जा रहा है मरकजी हुकूमत की जानिब से. एक बहस मुबाहसा होना चाहिए इस ऐवान में, हकीकत सामने आनी चाहिए ऐवान के जरिए आवाम के सामने. मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि एक दिन मुकर्रर करिए ताकि हम भी इसमें हिस्सा लेते हैं और हुकूमत की जानिब से भी सही आदाद शुमार आएंगे, सही फिगर्स आएंगे, सही बातें आएंगी ताकि आवाम को मालूम हो सके कि जो लोग आज तेलंगाना में आकर तेलंगाना की आवाम को भड़का रहे हैं और कह रहे हैं कि तेलंगाना में कोई तरक्याती काम नहीं हुआ, तेलंगाना में कोई तरक्की नहीं आई, तेलंगाना में कोई खुशहाली नहीं आई, तो अगर हम बहस रखेंगे तो हम बता सकेंगे कि कैसी खुशहाली आई, कैसी तरक्की आई बावजूद इसके कि मरकजी हुकूमत ने तावुन नहीं किया, बावजूद इसके कि मरकज की जानिब से कोई मदद नहीं की गई. सर आई हार्डली कॉन्ग्रेचुलेट द टीआरएस नाउ बीआरएस गवर्नमेंट फॉर द इंक्लूसिव एंड कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट ऑफ स्टेट ऑन एवरी फ्रंट फॉर द लास्ट 8 एंड हाफ ईयर्स.
Kaleshwaram irrigation projects have virtually transformed large part of state and agriculture production has tripled, I would say, sir. The Telangana has become a power surplus now. Drinking water supply is provided to every habitation. The state has become investor friendly and attracted huge investment by multinationals and Indian corporates in formation of in information and technology and other fields. Honorable Minister had went to Davos also, Switzerland. He has got so much of investment. I congratulate the government for that also. We need to project this. Sir, agar main yahan khade hokar baat keh raha hu, minister sahab naraaz hokar uth gaye foran. Are main yahi to chah raha hu ki governor ke address mein ye baatein aani chahiye thi. कि हमारे रियासत के मिनिस्टर ने स्विट्जरलैंड में डावोस में जाकर इतना इन्वेस्टमेंट लाया इस रियासत को, यह गवर्नर एड्रेस में आना था. हमने ये काम किया, ये आना था. और इसके बाद में यह भी आना था कि आइंदा हम क्या करना चाहते हैं. लेकिन ये चीजें नहीं है तो इस बात की निशानदेही कर रहा हूं. लेकिन आप लोग बात को समझते ही नहीं है, फौरन उड़ जाते हैं. समझिए, मैं कह रहा हूं कि इस डॉक्यूमेंट में आना चाहिए, हमारी कामयाबियों का जिक्र होना चाहिए. इस डॉक्यूमेंट में रियासत की खुशहाली का जिक्र होना चाहिए और तरीके से. हां, आपने कोशिश की है, जिक्र किया है, लेकिन जिस तरीके से होना था वो नहीं हुआ, ये शिकायत कर रहा हूं. और ऑनरेबल स्पीकर सर, द स्टेट हैज मेड अ ट्रेमेंडस प्रोग्रेस ऑन द वेलफेयर फ्रंट बाय टेकिंग अप स्कीम्स an initiative for welfare of scheduled castes and scheduled tribe, backward classes, minority and economically weaker sections. So the Asra pension for the aged widow, single woman, disabled and other vulnerable groups have come as a boon to these sections. Welfare of women and children has also been accorded a priority, and the Shadi Mubarak and Kanya Lakshmi schemes have helped over 12 lakh girls to get married. So compared to the previous government, in erstwhile United Andhra Pradesh, the Telangana government has launched several new initiatives and made higher budgetary allocation for minority community in the state. The opening of 203 minority residential schools and upgradation of these schools to residential junior college has brought a major change in school education for the minority children. Sir, however, ye baat main zarur kehna chahunga ki beshak kamyabiyan hui hain, is baat se hum inkar nahi karenge. अगर अकलियतों की बात करूंगा तो बेशक हुकूमत ने अकलियतों को दिया है उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौका दिया जरूर है. लेकिन आज उर्दू के साथ नाइंसाफी का सिलसिला जारी है. कई सरकारी दफातर के बोर्ड्स पर उर्दू नहीं है. मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि उर्दू ट्रांसलेटर्स को कलेक्ट्रेट्स में आपने अपॉइंटमेंट दिया, उर्दू दरखास्तें तलब की जा रही हैं, लेकिन फिर भी उर्दू के साथ जो होना है नहीं हुआ. मैं ये भी कहूंगा कि हमारी मजलिस की नुमाइंदगी पर जितने भी सरकारी तकरीरात के इम्तिहानात जो उर्दू में नहीं होते थे वो उर्दू में होने लगे, इसके लिए भी शुक्रिया अदा करूंगा. लेकिन उसके बावजूद भी बहुत चीजें हैं जहां पर उर्दू नहीं है तो उर्दू के साथ इंसाफ होना है. मैं ये भी कहूंगा कि अखिलियतों के लिए ऐलान किया गया इस्लामिक सेंटर का 10 एकड़ जमीन दी गई है, तामीर शुरू होना है, मुझे उम्मीद है कि हो जाएगा. अखिलियतों को अनीसुल गुरबा मजलिस के नुमाइंदगी पर जमीन का इजाफा किया और वहां पे कंस्ट्रक्शन का आगाज किया, एक बड़ी इमारत तामीर हो रही है. हां, हो रही है, इस बात से इनकार नहीं करूंगा. लेकिन जिस तेजी के साथ होना था और मुकम्मल होना था नहीं हुआ. हां, मैं शुक्रिया अदा करूंगा हुकूमत का कि नए सेक्रेटेरिएट के पास में मस्जिद की तामीर भी हो रही है. वादा किया गया कि सेक्रेटेरिएट की तामीर मुकम्मल होने से पहले मस्जिद की तामीर हो जाएगी. मैं जानना चाहूंगा कि मस्जिद की तामीर कौन से स्टेज में है. कोई जा नहीं सकता, देख नहीं सकता, पता नहीं है, मगर मुझे यकीन है कि जरूर वो मस्जिद की तामीर मुकम्मल होगी. मैं सिर्फ बता रहा हूं, ऐसा नहीं है कि मैं यहां खड़े रहकर आप पे तनकीद कर रहा हूं. नहीं, आपने जो किया है उस पर तारीफ भी कर रहा हूं, शुक्रिया भी अदा कर रहा हूं, और जो नहीं हुआ वो बताकर आपके जरिए उन मसाइल को हल भी करवाना चाहता हूं.
शादी मुबारक मजलिस ने नुमाइंदगी की थी तेलंगाना के तश्कील के बाद इसी ऐवान में कि शादी मुबारक की स्कीम लाई जाए। आई शादी मुबारक की, कई गरीबों का फायदा हो रहा है, इस बात से इनकार नहीं करेंगे। लास्ट असेंबली सेशन में हमने चीफ मिनिस्टर साहब से मुतालबा किया था कि चीफ मिनिस्टर साहब फ्रूट मार्केट के ताल्लुक से, तो आज वो फ्रूट मार्केट के लिए जमीन दी गई, वहां पे काम हो रहा है। और इसके लिए भी मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करूंगा, एग्रीकल्चर मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि फ्रूट मार्केट वक्फ बोर्ड की एक जमीन पर दी गई। हम ये नहीं कह रहे कि नहीं हुआ, अफजलगंज की मस्जिद के लिए हमने मुतालबा किया था, उसके लिए मंजूरी दी गई, पैसा दिया, चेक दिया गया, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट में चेक को रोक दिया, उसको रिलीज करवा दीजिए। ये बातें हम जो कह रहे हैं, लाल दरवाजे की मंदिर के लिए मजलिस ने, मैंने खड़े होकर कहा कि लाल दरवाजे की मंदिर के लिए उसके एक्सटेंशन का काम करना है। चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया कि 20 करोड़ रुपया उन्हें मंजूर किया, लेकिन आज भी वो काम नहीं हुआ। वो काम होना चाहिए, मक्का मस्जिद की तामीर के लिए, रेनोवेशन के लिए मजलिस ने मुतालबा किया, मक्का मस्जिद की तामीर रेनोवेशन का काम अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ, तो कब होगा मैं ये जानना चाहूंगा। बागान की मस्जिद के लिए किया, यहां के जो एम्प्लॉइज है उनके लिए किया, रेगुलराइज करिए, नहीं हुआ। मैं चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि हम मजलिस की नुमाइंदगी पर अइमा और मौजूदों को आपने मंथली पैसा देने का ऐलान किया, दे रहे हैं, चार चार महीने तक नहीं मिलती है, खैर देर से मिलती है, मगर अब रमजान का महीना आने वाला है, मैं उम्मीद करूंगा कि हुकूमत वक्त पे उनको दे देगी। अचलिकास को दे रहे हैं, पुजारियों को दे रहे हैं, हम इसका भी इस्तकबाल करते हैं, देना चाहिए, बहुत अच्छा है। ये काम जो अच्छे हुए हैं हम उसकी तारीफ करेंगे, जो लेकिन नहीं हुआ वो तो बोलेंगे हम बराबर। वही बात कहना चाहते हैं, आप पूरी रियासत में हर डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेजेस बना रहे हैं, हम मुबारकबाद देते हैं आपको। वनंगल का दवाखाना एक साल में मुकम्मल हो जाएगा, मुबारक आपको, अच्छी बात है। लेकिन मैं जानना चाहता हूं, हैदराबाद में एक उस्मानिया दवाखाना है, वो कब बनेगा? वादा किया था बनाने का, अब तक नहीं हुआ। चीफ मिनिस्टर साहब ने ऐवान में कहा मीटिंग करिए, बनाइए, सब करिए, बोलते हाईकोर्ट का है, नहीं हाईकोर्ट में भी डालें। आप हर डिस्ट्रिक्ट में दवाखाना बना रहे, अच्छा है, चार मीनार का दवाखाना है उसको भी बनाइए। हम यही बात कह रहे हैं, और क्या कह रहे हैं। ऑनरेबल स्पीकर सर, हम यहां खड़े होकर नाइंसाफी पे आवाज उठाते हैं तो जरूर हम जो हुकूमत की जानिब से मिलता है हम उसको फरामोश भी नहीं करते, हम उसका शुक्रिया भी अदा करते हैं। हां, हैदराबाद तरक्की कर रहा है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सेंट्रल हर जगह पे तरक्कियाती सरगर्मियां जारी हैं, तो मैं कह रहा हूं कि साउथ में भी होना चाहिए। ये बात मैं कह रहा हूं साहब, हो तो रहा है, लेकिन जिस तेजी से होना है उस तेजी से नहीं हो रहा है। जिस तेजी के साथ हाईटेक सिटी में होता है, जिस तेजी के साथ न्यू सिटी में होता है, उसी तेजी से और सिटी में नहीं हो रहा है, यही तो बात कह रहा हूं। मंजूरी दी गई है, कहां हुआ साहब? सर, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, 10 साल पहले मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक स्टेडियम को मंजूर किया गया, 10 साल हो चुके हैं, आज तक भी वो कंप्लीट नहीं हुआ। क्या इस तेजी से हो रहा है? आज ये काम की जो हम निशानदेही कर रहे हैं, आप, मैं स्पीकर साहब, मैं आपके जरिए म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्टर साहब की तवज्जो लाना चाहता हूं इस बात पे। क्या 5 साल से ज्यादा अरसा नहीं हुआ कि लाल बाजार को डेवलप करेंगे बोले थे, एमएलएस की टीम गई थी, क्या डेवलप हुआ? सर, व्हेन आई गॉट इलेक्टेड फर्स्ट टाइम एंड सेकेंड टाइम इन 2004, राइट फ्रॉम 2004 आई एम फाइटिंग फॉर चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रोजेक्ट। 2004 सर, क्या कंप्लीट हुआ? सर, आप इसको तनकीद में ना लें, आप इसको
ये समझ के आप मेरी बात को सुनिए कि हम आपके साथ खड़े हैं, हमको भी आवाम के सामने जाना है, आपको भी आवाम के पास जाना है। हम आवाम को क्या कहेंगे, क्या बताएंगे, कितने साल लगेंगे चार मीनार पेडेस्टनाइजेशन प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के लिए? क्या यह मेरी बात गलत है कि लास्ट बजट में आपने, अभी तो ये बजट अभी है, चल रहा है, अभी फाइनेंशियल ईयर खत्म नहीं हुआ, 500 करोड़ रुपए ओल्ड सिटी मेट्रो के लिए दिए गए थे, क्या मेट्रो का काम शुरू हुआ, क्या मेट्रो आई, या कुछ पहल हो रही है? हाईटेक सिटी शमशाबाद एयरपोर्ट, वो लिंक, दूसरे लिंक्स आप पूरे कर रहे हैं, बेशक करिए, ये मेरा शहर है, ये मेरी रियासत है, यहां पे खुशहाली, यहां पे तरक्की आनी चाहिए। लेकिन ये कौन सी बात है कि चौ तरफ तरक्की हो रही है लेकिन उस तरफ नहीं होगी? मैं याद दिलाना चाहता हूं मिनिस्टर साहब को, लास्ट बजट के इजलास में, लास्ट सेशन में मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से दर्दमंदाना अपील की थी कि पुराने शहर के रोड वाइडनिंग्स के लिए कुछ पैसा दे दीजिए। मुझे माफ करें, मुझे माफ करें ऑनरेबल स्पीकर साहब, केटीआर साहब, आप मुझे माफ करें, लेकिन सीएम साहब ऐलान कर रहे थे कि हां कुछ 1000 करोड़ रुपया दे देंगे पुराने शहर के लिए। आपने जाकर कहा कि नहीं, हम कर देते हैं पूरा। सीएम साहब ने उठकर कहा कि अकबर साहब पूरी वाइडनिंग हो जाएगी। सर 1980 से वाइडनिंग अभी भी पेंडिंग है सर, क्या आप बताइए? अगर मैं यहां खड़े रहकर अगर बात कर रहा हूं तो इस आंख से ना देखें कि एक मुसलमान खड़े होकर बात कर रहा है नहीं, या मुसलमान के लिए बात कर रहा नहीं, हां मैं मुसलमान के लिए बात करता हूं, हां मैं पुराने शहर की बात करता हूं, हां मैं तेलंगाना की बात करता हूं, हां करता हूं मुसलमान की, इसलिए करता हूं कि मैं अवामी नुमाइंदा हूं, जिम्मेदार हूं, मेरा फर्ज है, मेरी जिम्मेदारी है कि जो कमजोर है, जो पसमानदा है, जो पीछे है, उसका हाथ पकड़कर उसको आगे बढ़ाऊं। ताकतवर का हाथ तो सब थामेगा, कमजोर का हाथ कौन थामेगा? अगर हम अवामी नुमाइंदे अगर कमजोरी को दूर नहीं करेंगे तो फिर और कौन करेगा? और आज अगर मैं बात कर रहा हूं मुसलमान को आगे लाने की, तो मुसलमान जब आगे आ जाएगा तो अगर कोई मुसलमान के पीछे अगर कोई हिंदू रहेगा, सिख रहेगा, ईसाई रहेगा, तो अकबरुद्दीन ओवैसी उस हिंदू सिख ईसाई का भी हाथ पकड़कर उसको भी सामने लाने की कोशिश करेगा। इसी से तो हमारे मुल्क में खुशहाली आएगी, तरक्की आएगी। SRDP के प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, कितने प्रोजेक्ट्स हुए हैं साहब ओल्ड सिटी में बताइए। SRDP सेकेंड फेज हम बोले, क्या सेकेंड फेज SRDP में, क्या जो चंद्रायन गुट्टे के फ्लाईओवर्स का हमने जिक्र किया, क्या वो लिया गया? मिनिस्टर साहब ने वादा किया था, बजट में ले लीजिए बजट। नहीं साहब मैं जरा बोलता हूं साहब, इसमें खत्म करता हूं सर। मैं मिनिस्टर साहब ने वादा किया था सर। ऑनरेबल स्पीकर साहब, मैं आपसे बड़े ही अदब के साथ, बड़े ही एहतराम के साथ, इस कुर्सी की इज्जत करते हुए मौजरत खाई के साथ कहना चाहता हूं, स्पीकर साहब 1 साल हो गया, मिनिस्टर साहब ने कहा था कि मीटिंग बुलाएंगे, बहादुरपुरे में ITI का था, कई इश्यूज थे, 1 साल में क्या मीटिंग बुलाए सर? सर इस ऐवान में वादा किया जाता है क्या? ऐवान में जो तयखुन दिया जाता है, जो जबान दी जाती है, क्या उसकी भी अहमियत नहीं है? क्या उसका भी एहतराम नहीं है? आप बताइए स्पीकर साहब, आप बोलिए, आपकी मौजूदगी में कहा गया कि जरूर मीटिंग बुलाएंगे? क्या आज तक मीटिंग हुई? हमने जूनियर कॉलेज के लिए कहा था, बहादुरपुरे में ITI के लिए कहा था, इंक्यूबेटर्स के लिए कहा था, स्टार्टअप्स के लिए कहा था कि वो जो SC ST को जो आप दे रहे हैं वो मुसलमानों को दीजिए, ऑन पार विद SC ST का वादा किया गया, ऑन पार विद SC ST। क्या हुआ, क्या रिव्यू हुआ? मैं जानता हूं चीफ मिनिस्टर साहब मसरूफ रहते हैं, मैं जानता हूं KTR साहब भी मसरूफ है, मैं जानता हूं कि सारे मिनिस्टर मसरूफ है, उनसे दरखास्त करूंगा सबसे, आप लोग मसरूफ है, हमको एक आदमी बता दीजिए जिसके पास हम जाके मिल सकते हैं, मिल लेंगे, खड़े रह जाएंगे,
आपके चपरासी से भी मिलना बोले तो मिल लेंगे। तेलंगाना के लिए, पुराने शहर के लिए, हमारी आवाम के लिए हम खड़े रह जाएंगे, मगर मिलिए तो सही कोई, वादा तो पूरा कीजिए। सर अन्य स्पीकर साहब बोलने दीजिए मुझे। बजट सर मैं बजट पे ही बोल, बजट पे बोलेंगे साहब, इस पे भी बोल रहे हैं, बजट पे भी बोलेंगे। बजट का आने का इश्यू है ना, हर वक्त यही बोले साहब, सेशन बढ़ा देंगे, विंटर सेशन आ जाएगा, 15 दिन कर देंगे, कितने हुए साहब 2014 से लेकर, अगर हम देखेंगे फिगर्स है साहब मेरे पास, फिगर्स है, 126 दिन हुए थे, अब ये 5 साल 4.5 साल में सिर्फ 64 डेज ही बैठे हम, टीवी के डिबेट्स में ज्यादा बैठते हैं, असेंबली में कम बैठते हैं लोग, अहमियत आज टीवी की हो गई, इस हाउस की नहीं रही, बोलने दीजिए साहब। पहले अब आप लोग तय कर दिए 12 को खत्म, 25 साल होने आ रहे हैं साहब, कभी बजट सेशन इतना जल्दी तेजी के साथ खत्म होता हुआ नहीं देखे, लेटर भेजा मैं बीएससी में, इस वास्ते नहीं आए हैं जियो, आपके चीफ मिनिस्टर साहब भी नहीं आए, लीडर ऑफ द हाउस भी नहीं आए, नहीं आए तो फिर हम नहीं आए तो, हम नहीं आए तो क्या, हाँ तो क्या। देखिए मैं तसादुम करना नहीं चाहता, मैं तसादुम करना नहीं चाहता, तो बोलना नहीं है, या तो आइए माइक पे आके बोलिए, बोलिए, बोलने दीजिए हमको, वही तो बोल रहा हूं मैं, तो आप माइक नहीं लेते आप वैसे ही बोलते हैं, आप माइक लेकर बोलिए ना अकबर साहब, बोलिए आप, प्लीज कंक्लूड, प्लीज कंक्लूड। इतना गुस्सा आप लोग को, इतनी नाराजगी कि फिर क्यों भाई, बोलने दीजिए ना, बोलने दीजिए, शिकायत क्या है साहब, शिकायत क्या है बताइए। स्पीकर सर, स्पीकर सर, सभा अन्नप्पुडु कोन्नि मर्यादलु कोन्नि पद्धतुलु उंटायि सर, इप्पुडु వాళ్ళ సభ్యులున్నది మొత్తం 7 మాకున్నది 105 మంది, మరి 7 మీరు గంట గంట టైం ఇస్తే గంటల గంటల పాటు ఆయన గవర్నర్ ప్రసంగం మీద కాకుండా బడ్జెట్ మీద మున్సిపల్ పద్దు మీద మాట్లాడినట్టు మాట్లాడితే దానికి మేము అభ్యంతరం పెడతా అంటే కూడా ఆయనకు ఆవేశం ఎందుకు సార్? రెండోది సార్, వారు మాట్లాడుతున్నారు మీరు బీఎస్సీ ఈ నిర్ణయం తీసుకున్నారు ఆ నిర్ణయం తీసుకున్నారని మాట్లాడతారు, ఆయన బీఎస్సీకే రాడు, వచ్చి ఏమైనా వాదించినా వచ్చి చెప్పినా విజ్ఞప్తి చేసినా మీరు వింటారు, శాసనసభ వ్యవహారాల మంత్రి ఉన్నారు అక్కడ రారు, అక్కడికి రాకపోగా పైపెచ్చి ఈ టర్మ్లో అసలు అసెంబ్లీయే జరగలేదన్నట్టు మాట్లాడుతున్నారు, ఆయన మర్చిపోతున్నాడు ఈ టర్మ్లో 2 సంవత్సరాలు కోవిడ్కి పోయింది అది మర్చిపోతున్నాడు కన్వీనియంట్గా. అంటే అధ్యక్ష మాట్లాడేటప్పుడు ఆవేశంగా గొంతు పెంచి గొంతు చించుకుంటే దానివల్ల ఏం రాదు అధ్యక్ష, చెప్పాలనుకున్న పాయింట్ చాలా క్లుప్తంగా పద్ధతిగా మర్యాదగా కూడా చెప్పొచ్చు, గొంతులు చించుకున్నంత మాత్రాన చాలా గొప్పవాళ్ళం అని ఆయన అనుకుంటే నేను చేయగలిగేది ఏం లేదు, కానీ ఒకటి మాత్రం వాస్తవం, ద స్పీచ్ దట్ యు ఆర్ మేకింగ్ టుడే is in response to the governor's address. I think you've been given ample opportunity for the number of legislators you have. You've been given ample opportunity. మరి మీరు వాళ్ళకి 7 ఉన్న వాళ్ళకి ఇంత టైం ఇస్తే మేము 105 మంది ఉన్న అధ్యక్ష మాకెంత టైం ఇవ్వాలి అధ్యక్ష? మీరు మా వాళ్ళు ఇద్దరే మాట్లాడారు, గంట మాట్లాడారు, ఆయన 7 ఉన్నాయని గంట మాట్లాడతారు, ఇది ఎక్కడ పద్ధతి అధ్యక్ష? మీరు సమయపాలన కూడా మీరు చెప్పాలా, మళ్ళీ గవర్నమెంట్ హ్యాస్ టు రిప్లై, ఆయన సభానాయకుడు రాలేదని మాట్లాడతారు అధ్యక్ష, సభానాయకుడికి ఆయనకేం పోలిక అధ్యక్ష, నాకు అర్థం కాదు, సభానాయకుడి స్థానంలో మా గవర్నమెంట్ తరఫున శాసనసభ వ్యవహారాల మంత్రి వచ్చినారు, ఫైనాన్స్ మినిస్టర్ వచ్చినారు, మా స్పోర్ట్స్ మినిస్టర్ వచ్చినారు, 4 మంత్రులు ఉన్నారు నిన్న బీఎస్సీ మీటింగ్లో, ఆయన రాకపోగా లీడర్ ఆఫ్ ఆపోజిషన్గా ఆయన బాధ్యత నెరవేర్చకపోగా పైపెచ్చి ఇంకేదో మళ్ళీ మీదికి నిందాపూర్వకంగా మాట్లాడడం మంచిది కాదు. మేము అక్బర్ సాహెబ్ సభ్య రిక్వెస్ట్ కడతాం, ఆజ్ గవర్నర్ స్పీచ్ పే ఆప్ ఆప్కి సజెషన్ ఆప్కే ఇన్పుట్ ఆప్కే జో బి కామెంట్స్ ఆప్ దే రే ఉస్ బాత్ పే గవర్నమెంట్ జరూర్ రిప్లై కరేగి, బట్ టు మేక్ స్వీపింగ్ రిమార్క్స్ saying the government is not functioning, ministers are not available, ఇది మంచిది కాదు అధ్యక్ష, మంచి ధోరణి కాదు. ఇప్పటికైనా వారిని సవరించుకోమనండి, మీరు కూడా సమయపాలన పాటించాలి అధ్యక్ష, ఎందుకంటే మరి మాకు కూడా అవకాశాలు రావాలి, మేము కూడా మాట్లాడాలి, మంత్రులు సమాధానం చెప్పాలి, ఇక్కడ చెప్పి మేము కౌన్సిల్కి పోవాలి, కాబట్టి ఇది కరెక్ట్ వ్యవహారం అయితే కాదు, వారిని కూడా దయచేసి సమయపాలన పాటించే విధంగా తమరు చర్య తీసుకోవాలని కోరుతాను అధ్యక్ష. ప్లీజ్ కన్క్లూడ్ ఆనరబుల్ స్పీకర్ సార్. Sir, Honorable Minister Saab is a very learned man. He is also a senior man, very qualified, well educated. I just want to tell one thing is that I am not a newcomer in this house. And it is not for the first time that I am speaking here. I have spoken in Andhra Pradesh Legislative Assembly several times on vote of thanks for the governor's address also.
एंड इट इज नॉट दैट कि द फर्स्ट टाइम और इन दिस तेलंगाना स्टेट बीइंग इन नंबर 7 और विद 7 नंबर्स वी आर बीइंग गिवन और अलॉटेड 1 hour और 40 minutes. नो सर, यू कैन गो एंड चेक द रिकॉर्ड्स ऑलवेज इन आंध्र प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली ऑल्सो द MIM पार्टी हैज बीन अलॉटेड गुड नंबर ऑफ टाइम्स एंड अपॉर्चुनिटी एंड लॉन्गर टाइम टू स्पीक. इट इज नॉट द फर्स्ट टाइम. आप 107 हैं, जरूर आप लीजिए, 2 दिन बात करिए. एतराज नहीं है इस बात पर. एतराज इस बात पे है कि टॉलरेंस लेवल किसका कितना है. आपका टॉलरेंस लेवल ही कम होते जा रहा है. टॉलरेट ही नहीं करना चाह रहे. हाँ, अगर अकबर ओवैसी यहां खड़े रहकर 1 घंटा तारीफ करेगा तो और 1 घंटा बोलो बोलेंगे. देखिए, अरे देखिए, हेल्दी डेमोक्रेसी में, हेल्दी डेमोक्रेसी में एक दूसरे को सुनने की ताकत भी होनी चाहिए. अकबर साहब, तनकीद को भी सुनना चाहिए, जब ही डेमोक्रेसी मजबूत होती है. अकबर साहब, देयर वाज अ टाइम व्हेन आई यूज्ड टू स्पीक, रोशेया साहब वाज अ फाइनेंस मिनिस्टर, आई यूज्ड टू क्रिटिसाइज द गवर्नमेंट. ही यूज्ड टू गेट अप फ्रॉम हिज चेयर एंड कम एंड टेल मी, मिस्टर ओवैसी हैव स्पोकन वेल, वेरी गुड यंग मैन, ही यूज्ड टू से. I have seen so many chief ministers. Please conclude. और मैं यहाँ खड़े रहकर बोल, आपने कहा कि अकबर साहब BSC में नहीं आए. सर, ऑनरेबल स्पीकर, सर मैं सर नहीं, आई एम नॉट यील्डिंग सर. लेट मी कंप्लीट सर. लेट मी कंप्लीट. आई एम नॉट यील्डिंग सर. लेट मी कंप्लीट. लेट मी कंप्लीट सर. देन आई विल गिव यू एन अपॉर्चुनिटी सर. अकबर गारु इप्पटिकैना गानी गवर्नर प्रसंगं मीद मात्लाडमनि सूचिंचंडि सर. ఇంకా ఆల్రెడీ మాట్లాడుతూపోతే మేము కూడా ఆయన చూస్తాం సార్. మేము ఆయన వారు సభ్యులుగా ఉన్నప్పుడు రోషే గురించి మాట్లాడుతున్నారు, వాళ్ళ గురించి మాట్లాడుతున్నారు. వారు చాలా బాగా మాట్లాడేది. ఈ మధ్యలో వారికి కూడా కోపం ఎక్కువస్తున్నారు అధ్యక్ష. అప్పుడు చాలా బాగా మాట్లాడేది. ఎందుకో వారికే కోపం ఎక్కువస్తున్నారు, మాకు రావట్లేదు కోపం. ఆపు గుస్సా జాదావరే, అమ్ నయోరే, ఆపు టాలరెన్స్ కమోరే, అమ్కు నయవా. ఆ జిస్పే జిస్పే ఊపర్ ఆప్ గుస్సా నా ఉస్పే ఊపర్ ఆయే. अब हमारे ऊपर गुस्सा है तो क्या होता है. दयचे अध्यक्ष गवर्नर प्रसंग कंक्लूड रिक्वेस्ट वाले की. सर, आप सीनियर आदमी है. साहब, आप जब बोलते हैं तो मैं जवाब नहीं देना सर. नहीं नहीं, बार बार आपको बोलना जरूरत नहीं पड़ता सर. देखिए साहब, अब अगर मिनिस्टर साहब उठ के बोलेंगे मैं जवाब नहीं देना. साहब, आप सीनियर मोस्ट आदमी है. आप जो भी बोले, आप तारीफ करें. अकबर साहब, तो मुझे भी आपकी तारीफ करने दीजिए पलट के. अकबर साहब, एक भी आपके करने का नहीं. आप अच्छा बात कर रहे हैं. गवर्नर स्पीच के ऊपर जो पहला आप जो कोर्ट की अच्छा किए, मैं भी तारीफ करता हूँ. फिर भी आप सीनियर मेंबर है, आप पूरा जानते हैं. प्लीज कहिए को आप. नहीं नहीं सर, मैं एक ही बात बोलना चाह रहा हूँ. मिनिस्टर साहब ने कहा कि अकबर साहब आप BSC में नहीं आए. सर, मैं नहीं आया हूँगा. क्या मेरा रिप्रेजेंटेशन आप तक गया नहीं या नहीं गया? कितने दिन असेंबली करना हम बोले या नहीं बोले लेटर में? कौन से इश्यूज को टेकअप करना बोले या नहीं बोले? शायद मिनिस्टर साहब को नहीं मालूम, उनको भी कॉपी भेज देता हूं. आप बोलिए साहब, हम क्या बराबर वहां पे अपना रिप्रेजेंटेशन दिए या नहीं दिए? सर दिए सर या नहीं दिए? सर हम दिए, बराबर दिए. हम नहीं भी आए तो हमारे मसाइल को रखे, हम नहीं भी आए तो क्या मसाइल को उठाना है वो भी हम बोले, हम नहीं आए तो उसकी वजह भी बोले. आप बोल रहे हैं कि आप नहीं आए. प्लीज हाँ, हम बराबर भेजे अपने मसाइल. प्लीज कंक्लूड. मैं कर रहा हूं सर, मैं अब इसमें कंक्लूड कर रहा हूं. प्लीज, ये लोग के पास में एक सबर नहीं है साहब कि खामखा के उलझना चाहते हैं. हम बार बार बोलते रहे, बार बार बोलते रहे, GST से तेलंगाना का नुकसान होगा, नहीं होगा. अकबर साहब बेफिक्र रहिए, डिवोल्यूशन ऑफ फंड्स में हमको कम आएंगे पैसे. चीफ मिनिस्टर साहब ने उठकर कहा, अकबर साहब आप बेफिक्र रहिए, नहीं आएंगे. आज हो रहा है. हमने डिमोनेटाइजेशन पे उठकर खड़े रहकर मैंने कहा, CM साहब ने कहा नहीं, अकबर साहब नहीं, आप बेफिक्र रहिए, नहीं होगा. और प्राइम मिनिस्टर को ऐसा नहीं बोलना चाहिए डिमोनेटाइजेशन अच्छा है बोले. हम बोले नहीं, आप भरोसा मत करिए इन पर, ये कभी भी साथ छोड़ देंगे. नहीं, आप नहीं अकबर साहब, हम बराबर करेंगे. अब उसके बाद में वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में आपने साथ दिया,
प्रेसिडेंट इलेक्शन में आपने साथ दिया बीजेपी का, लेकिन बीजेपी ने क्या किया आपके साथ, क्या किया बताइए। आगे आगे बात करेंगे, टाइम है आप। हाँ साहब, मैं वही तो बोल रहा हूँ। प्लीज कंक्लूड ऑन दैट। मैं गवर्नर के स्पीच पे जा रहा हूँ सर। प्लीज प्लीज कंक्लूड। मैं उससे हट नहीं रहा हूँ। अब उठ के अगर अगर बोल रहे हैं तो मुझे जवाब तो देना पड़ेगा। दे दिया, दे दिए, देना पड़ेगा ना साहब मुझे। दोनों भी आप खरीब होते रहे, होते रहे, होते रहे, इतने खरीब होते रहे कि आपको दूर कर दिया गया। आज दूर हो गए तो वो बुरे हो गए। अरे हम यही बात कह रहे थे कि इतना खरीब ना जाइए। खैर, इसके साथ साथ मैं मुबारकबादी देता हूं, मैं मुबारकबादी देता हूं चीफ मिनिस्टर साहब को, टीआरएस पार्टी को, भारत राष्ट्र समिति बनने पर कि तेलंगाना का राष्ट्र हो गया। अब आप भारत का राष्ट्र करने निकले हैं, आपको मुबारकबादी देता हूं। मगर उसके साथ साथ ये भी जरूर कहूंगा कि इस बात का भी ख्याल रखिए कि हम जब गए तो हमको बी टीम बोले, नहीं मालूम अब आपको कौन सी टीम बोलेंगे, नहीं मालूम कि आपको कौन सी टीम बोलेंगे। बस यहां पे दो ही लोग हैं, एक वो और दूसरे कौन है मालूम है, ये नहीं चाहते कि कोई तीसरा आए। तो होशियारी के साथ, समझदारी के साथ आगे बढ़िए। स्पीकर साहब, मैं ये बात भी कहूंगा कि 5 साल से मुसलमानों को खर्ज नहीं दिया गया, 5 साल से माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन से कर्ज नहीं किया गया। नहीं सर, इसमें बोले माइनॉरिटीज का सबका अच्छा कर रहे बोल के, तो मैं बताना चाह रहा हूं कि 5 साल से दरखास्तें नहीं बुलाए गए। जब बुलाए गए तो 1.5 लाख से ऊपर आए, अब दरखास्तें बुलाए तो 2 लाख चिल्लर दरखास्तें आई हैं। पैसा कम है, पैसा दीजिए ताकि उन दरखास्तों को क्लियर कर सके। इसलिए कह रहा हूं ओवरसीज स्कॉलरशिप, सर ओवरसीज स्कॉलरशिप बच्चों के कोर्सेज खत्म हो गए हैं लेकिन आज भी नहीं आए। 150 करोड़ रुपए अगर दे देंगे तो पूरे पैसे आ जाएंगे। मरकजी हुकूमत की एक ग्रांट है जहां पे स्कूल बिल्डिंग्स बना रहे माइनॉरिटीज के लिए, स्टेट गवर्नमेंट का एक शेयर होता है, वो शेयर रिलीज करना है उसको रिलीज कीजिए। यही बात कह रहा हूं, यही बात कह रहा हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि औकाफी जायदादें तबाह बर्बाद हो रही हैं, औकाफी जायदादें जा रही हैं। हुसैन शाह वाली रहमतुल्लाह अलैह की 1600 चिल्लर एकड़ जमीन चले गई। जब तेलंगाना का एजिटेशन हो रहा था तो टीआरएस लड़ रही थी उस जमीन के लिए, और फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की जानिब से हलफनामा डाला गया कि यह रियासत की जायदाद है। तो मैं ये बातें बताना चाह रहा हूं, बताना इसलिए चाह रहा हूं कि अगर इन बातों का करेक्शन नहीं होगा तो फिर इससे नुकसान होगा। खर्च के लिए खतार में है, उस्मानिया दवाखाना तामीर होना है, मेट्रो ट्रेन आनी है, रोड वाइडनिंग पुराने शहर में होनी है, सिवरेज प्लान हमने दिया है उसको मंजूरी देना है। तो मैं यही कहूंगा कि आप बस्ती दवाखाने खोले हैं, बहुत अच्छा है, इससे फायदा हो रहा है मुबारक। डायलिसिस सेंटर्स खोले हैं, बहुत अच्छा है, कर कंटी वेलेगो आंखों का जो टेस्ट कर रहे हैं अच्छा है। ऑनरेबल स्पीकर साहब, उसमें एक चीज मैं अपनी जानिब से हुकूमत से कहना चाहूंगा कि आई टेस्टिंग होने के बाद में कई पेशेंट्स को कैटरैक्ट की सर्जरीज रिक्वायर्ड है। मैं एक सजेशन देना चाहता हूं कि आप आरोग्य श्री के अंडर वो कैटरैक्ट सर्जरीज को ला लीजिए, ताकि वो लोग जो लोग को सर्जरीज की जरूरत है, ये कंटी वेले को जो आपका प्रोग्राम है इसमें वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके सर्जरी करवा सकते हैं। अरे मैं यहां खड़े के सजेशंस दे रहा हूं आपको सर, ऑनरेबल स्पीकर सर, के केजी टू पीजी का ऐलान किया गया था इस ऐवान में, किया गया था कि फलकनुमा कैंपस में 20 करोड़ का सैंक्शन दिया गया, आज भी वहां पर नहीं आया। डिग्री कॉलेजेस के लिए हम बोले, हुकूमत ने ऐलान किया कि मलकपेट में एक आईटी का एक बड़ा एक सेंटर और टावर बनाया जाएगा। मैं जानना चाहूंगा हुकूमत से कि क्या हुआ है उस ताल्लुक से। हमने नामपल्ली में कहा कि आईटीआई का जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का इंस्टीट्यूट है वहां पे आप और स्किल डेवलपमेंट को लेकर आइए। मैंने इससे पहले भी कहा था कि निफ्ट का एक सेंटर और सिटी में लाइए, नैक का एक सेंटर लाइए, स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग लाइए, इंक्यूबेटर स्टार्टअप्स में जगह दीजिए। यही बात मैं कह रहा हूं और कुछ नहीं कह रहा हूं। यह बात पे आपको नाराज होने की जरूरत नहीं है।
नाराज नहीं होना है। अरे मैं जब ये मुतालबे आपके सामने रख रहा हूं, टू बेडरूम का कह रहा हूं सर, ऑनरेबल स्पीकर सर, जीएचएमसी एरिया में सिर्फ 9000 घर दिए अलॉटमेंट, 9000 में क्या जीएचएमसी में गरीबों को टू बेडरूम मिल जाएगा? मैं जानना चाहूंगा कि टू बेडरूम के घर कब होंगे? ऑनरेबल स्पीकर सर, आप भी इस बात से इनकार नहीं करेंगे कि इस ऐवान में ऐलान किया गया कि नोटराइज डॉक्यूमेंट को रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की तरह ट्रीट किया जाएगा, ये कब होगा? यही मैं जानना चाह रहा हूं। क्या मेरी बात ये गलत है? खुली कुतुब शाह जो अर्बन डेवलपमेंट के ताल्लुक से जानना चाहता हूं, मेट्रो ट्रेन आखिर चलेगी या नहीं चलेगी? मुसी को डेवलप करने की बात की गई, मुसी का डेवलपमेंट का अभी कुछ नहीं हुआ है, उसका क्या होगा? मैं ये भी जानना चाहूंगा सर, मैं आपके जरिए हुकूमत से मुतालबा करूंगा और बोलूंगा कि आप पुराने शहर की तरक्की के लिए जितने भी ऐलानात किए हैं वो कीजिए। चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा था कि पुराना शहर इस्तांबुल बन जाएगा, सर इस्तांबुल नहीं, बस जैसा भी अच्छा बना दीजिए हम आपके शुक्रगुजार रहेंगे, उस्मानिया दवाखाना बना दीजिए हम आपके शुक्रगुजार रहेंगे, फ्रूट मार्केट वालों को एग्रीकल्चर मिनिस्टर साहब से आपके जरिए कहूंगा कि उनके जो भी मसाइल है उसको कर दीजिए, वहां पे वो कारोबार कर रहे हैं, मैंने जबान दी है और कहूंगा जब आपकी मार्केट बन जाएगी वो वहां से चले जाएंगे आपकी मार्केट में, वहां पे नहीं रहेंगे। यही बातें आपने स्टडी सर्कल्स पूरे डिस्ट्रिक्ट में लाएंगे बोले वो लाइए, मुसलमानों के ट्रेनिंग के मराकज पूरे डिस्ट्रिक्ट में लाएंगे बोले वो लेकर आइए। अरे हम यही बातें कह रहे हैं आपसे और उम्मीद करते हैं कि हमारी इन सारी बातों पर आप जरूर तवज्जो देंगे। और आखिर में मैं ये भी जरूर कहूंगा कि शहर तरक्की जरूर कर रहा है लेकिन शहर में क्राइम भी बढ़ रहा है। अगर हम देखते हैं हैदराबाद में ओवरऑल क्राइम अगर हम देखते हैं और फिर उसके बाद में FIR, अगर साइबर क्राइम पूरा लिस्ट है मेरे पास कि यहाँ पे क्राइम्स बढ़ रहे हैं, दिन दहाड़े लोगों का कत्ल हो रहा है, चोरियां हो रही हैं। उम्मीद करता हूं कि इस पर भी गौर करेंगे। गवर्नर साहब के एड्रेस में कहा गया कि रियासत में इतने सारे बहुत सारे CCTV कैमरास हैं, तो मैं जानना चाहूंगा कि कितने CCTV कैमरास चल रहे हैं। सर 70% CCTV कैमरास का मेंटेनेंस नहीं है, मोर देन 50% कैमरास बंद हो चुके हैं। तो आप यही बातें मैं आपके जरिए लाना चाहता हूं। फार्मर्स के क्रॉप का लोन जो है वादा किया था कि 5 लाख में करेंगे, वो उसका क्या हुआ वो भी आप करिए, जरूरी है फार्मर्स का। फार्मर्स आज खुदकशी कर रहे हैं, चाहे 1 होने दो या 10 होने दो, इतना सब कुछ होने के बाद भी आज किसान हमारा खुदकशी क्यों कर रहा है, इस पर हमको गौर करना चाहिए, इस पर हमको देखना होगा। दलित बंधु आपने आगाज किया, इसके लिए मुबारकबादी देता हूं, 11,000 दलितों को इससे फायदा हुआ है, आपने दिया है। लेकिन मैं कहूंगा कि इंक्लूसिव की बात गवर्नर एड्रेस में की गई है कि यह हुकूमत सबको लेकर चलती है, तो मैं जानना चाहूंगा कि चीफ मिनिस्टर साहब ने ऐवान में कहा था कि दलित बंधु की तरह BC बंधु भी होगा, माइनॉरिटी बंधु भी होगा, तो क्या वो होगा? क्या आप देंगे या नहीं? गवर्नर एड्रेस में हमारा पर कैपिटा इनकम के बारे में की, GSDP की बात की, सबकी बात की, मैं चाहूंगा कि जब जवाब दे तो पर कैपिटा डेप्थ कितना है हमारा, पर कैपिटा डेप्थ कितना है? कि आज तेलंगाना रियासत 3.5 लाख करोड़ के खर्च में है, कॉरपोरेशंस का अगर खर्च लेते हैं तो और बढ़ जाएगा, तो आप इस पे क्या कर रहे हैं, यह भी हम जानना चाहेंगे। और इसके साथ साथ मैं आपसे फिर से यह मुतालबा करूंगा कि हैदराबाद में जो मेट्रो ट्रेन को लाने का जो वादा किया गया था उसको पूरा कीजिए। और फिर इंप्लॉइज के PRC और DA के ताल्लुक से इंप्लॉइज परेशान है, गवर्नमेंट इंप्लॉइज के गवर्नर साहिबा के एड्रेस में यह कहा गया कि सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहें अच्छी हैं, बेशक अच्छी हैं, इससे इनकार नहीं, लेकिन PRC कब देंगे, DA कब होगा, पुराना PRC नहीं दिए अब नया आएगा ये कब देंगे, ओल्ड पेंशन ला लीजिए, सरकारी मुलाजिमीन को खुश करिए, सरकारी मुलाजिमीन खुश करिए, इनको काफी उनकी
शिकायतें हैं, उम्मीद करूंगा कि आप इस पर भी देखेंगे। पुराने शहर की तरक्की के बारे में हमने बार बार कहा है, तो मैं फिर से स्पीकर साहब आपके जरिए इन बातों को दोहराना चाहता हूं कि फिर से कह रहा हूं कि कर्जों की इजराई कीजिए, स्विंग मशीन्स दीजिए, जो लोग कारोबार करना चाहते हैं उनको खर्च दीजिए। आप जितना पैसा दिए इससे नहीं होगा, 1000 करोड़ रुपए माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन को जारी करिए। नहीं करेंगे तो वो पूरे दरखास्तें फिर वैसे ही पेंडिंग रहेगी जिस तरीके से पहले थी। अनीसुल गुरबा का काम खत्म करिए, इस्लामिक सेंटर का तामीर का आगाज करिए, उर्दू के साथ इंसाफ कीजिए, उस्मानिया दवाखाने की तामीर करिए, अवकाफी जायदादों का तहफ्फुज़ करिए, पुराने शहर की तरक्की कीजिए। SRDP सेकंड फेज में पुराने शहर के हम जो नुमाइंदगी करे हैं उसको लीजिए, पुराने शहर को भी नए शहर की तरह तरक्की दीजिए। पुराने शहर के लेक्स के डेवलपमेंट के लिए भी हमने दिया है रिप्रेजेंटेशन, हमारे पास भी सुरम चेरू है, गुरम चेरू है, कई तालाबे हैं, मिरालम तालाब भी है, इसके डेवलपमेंट के लिए हमने प्रपोजल दिया है, इसको भी लीजिए। हमने मिरालम मंडी के बात की है, उसको भी लीजिए। चौक के मुर्गा मुर्गी कर लिया है, उसको भी लीजिए। बहुत काम आपने किया है, बहुत काम आपने किया है और ये काम बाकी है। उम्मीद करते हैं कि आप इन तमाम मसाइल पर तवज्जो देंगे। और आखिर में स्पीकर साहब आपसे फिर से ये कहना चाहता हूं कि लास्ट बजट सेशन में मीटिंग बुलाने का वादा किए, 1 साल हो गया, कम से कम अब बुला लीजिए, इस सेशन में बुला लीजिए, बैठ जाते हैं। और फिर से कहूंगा कि इतना गुस्सा, इतनी जल्दी तेजी से उठ जाना, ये आपको जेब नहीं देता। अरे आपको बहुत बड़ा मुकाम मिला है, काबिल है आप, आगे बढ़िए। हम चाहते हैं कि आप आगे बढ़े, और आप आगे बढ़ेंगे तो हम आपके पीछे खड़े रहेंगे, लेकिन एहतियात से जाइए, सब्र के साथ जाइए, साबित खदमी के साथ जाइए। ऐसा नहीं कि तेज दौड़ते हैं और आगे बढ़ के गिर जाते हैं, नहीं। मैं जानता हूं आपकी नौजवानी की उम्र है, उम्र में बहुत मेरे से छोटे हैं, तो शायद है आपको किसी जमाने में हमारा भी मिजाज ऐसी था, लेकिन आज कुछ अलग है, चलने दीजिए। लेकिन जरूर कहूंगा कि हम को आज इस रियासत को आगे बढ़ाना है। और आखिर में कहूंगा कि मरकजी हुकूमत की जानिब से तेलंगाना के साथ जो नाइंसाफियां हुई है इस पे बहस होनी चाहिए, और हुकूमत को खुलकर बयान करना चाहिए, बताना चाहिए कि मरकजी हुकूमत तेलंगाना के साथ किस तरीके से हमारी नाइंसाफी कर रही है। और ये जो मोशन लाया गया है, मैं अपनी जानिब से इस मोशन की तायीद करते हुए एक बात जरूर कहूंगा कि 12% तहफुजात देने का वादा करे थे आप, एसटीज को दे रहे हैं रिजर्वेशन, दीजिए, हम खैर मुकदम करते हैं। मुसलमानों के 12% तहफुजात आपके मैनिफेस्टो में था, आपने ऐलान किया, वो 12% दीजिए, जरूरी है। और बीसी कॉरपोरेशन के जरिए भी बीसीई में मुसलमान है उसको भी करिए। और ये मोशन जो मूव किया गया है, मैं इसकी तायीद करता हूं, और आपने जो मुझे मौका दिया इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। गौरवनीय लो जयप्रकाश रेड्डी गारु, अध्यक्ष गवर्नर गारी प्रसंगम मीद धन्यवाद अवकाश कृतज्ञता।